हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूं आपका प्यारा पवन और आपका इस वीडियो में स्वागत है। और मुझे उम्मीद है कि आप लोग कुशल मंगल होंगे। और आज हम इस वीडियो में आपको दिखाने जा रहे हैं सेल्फ प्रोपेल्ड लॉन मोवर। इट इज़ नॉट लाइक द राइड मोवर, इट इज़ जस्ट वॉक बिहाइंड मोवर, but it is self-propelled, means you don't need to push. It will automatically, it will drive, and it is the gas operated lawnmower. So here is the box. So I'm going to ये मैंने ऑर्डर किया क्योंकि हमारा लॉन जो है काफ़ी स्लोप्स और वो ऐसे एरियाज हैं जहाँ पे मेरा राइड लॉन मोवर लाइक द ट्रैक्टर वन जा नहीं पाता है, पहुंच नहीं पाता है। तो उस जगह पे हमें यूज़ करना पड़ता है इस टाइप का लॉन मोवर। पुराना हमारा था इलेक्ट्रिक लॉन मोवर जो कि पुश लॉन मोवर था, उसको पुश करना पड़ता था तब वो आगे बढ़ता था, और वो हो गया है ख़राब। तो इसलिए हमें ऑर्डर करना पड़ा ये नया। और ये देखिए, इस नाइसली पैक्ड। ये इसका बास्केट है विच इज़ कॉल्ड ग्रास कलेक्टर। तो ग्रास जो है इसके अंदर कलेक्ट होती है। तो इसको निकालते हैं। इसमें शायद ऑयल का टैप खुल गया था, उससे लग रहा है इसमें हुई है इंजन ऑयल की लीकेज। और ये पैनल है आई थिंक गैस फिल करने के लिए। कुछ और इसके अंदर छोटी मोटी एक्सेसरीज और रेंच है। और दिस इज जस्ट ए cover when you are not putting the basket so that it can redirect grass to left or right side so that it does not, मतलब ये आपके ऊपर स्प्रेड नहीं होगी। अब हम इसको निकालते हैं बाहर। ये होता है इसका ब्लेड जो रोटेट होता है और वो ग्रास को कट करता है अंदर से। और ये ऊपर इसका छोटा सा गैसोलीन इंजन। तो इसको ऐसे ओके। ये निकल गया है बाहर। इसके दो प्लास्टिक हैं और ये इसका जो ब्रांड है वो है पावर स्मार्ट गैसोलीन इंजन।
तो अभी हम चल दिए हैं गैस स्टेशन की तरफ। गैस स्टेशन अभी एक पास, बहुत ही पास में है। वहाँ से हम गैस लेके आते हैं, उसके बाद लॉन मोवर को स्टार्ट करेंगे। नीचे गए, हमने लिया 2 गैलन गैस और ये कॉस्ट किया है कुछ $7.84। द प्रोडक्ट वॉज सुपर, दैट इज 93। पुश बटन है, you have to press 3 times to start. तो दोस्तों, ये हो गया रिव्यू कंप्लीट। रिव्यू क्या, हमने तो बाई किया है, तो अब हम यूज़ करेंगे, बट हमने आपको दिखाया कैसे नया लॉन मोवर स्टार्ट करना है और क्या क्या करना पड़ता है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर विद फैमिली एंड फ्रेंड्स। कीप वॉचिंग। थैंक यू। बाय।